मोदा मोदा हाथी राजा, जंगल में चल ताजा ताजा, लंबी सूंड हवा में लहराए, बच्चों को देख हंसता जाए। हाथी राजा, हाथी राजा, हाथी राजा। कदम धरती दुलराए, पत्तों की थाली रोज सजाए, नदी किनारे पानी छीटे, खुश होकर फिर गीत वो गाए। तब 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 जब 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 हा हा हा। हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा। छोटी आंखें बड़े बड़े कान, प्यारा राजा जंगल का जहान, चलता ऐसे जैसे मस्ताना, हाथी राजा बच्चों का दीवाना। तब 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 जब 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 हा हा हा। हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा, तब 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 हाथी राजा। की कश्ती चमचम करती आगे बढ़ती, लहरों संग हंसती मुस्कराती, छोटी सी पूंछ हिलाती जाए, बूंदों में अपनी राह बनाए, पानी की राजकुमारी प्यारी, समंदर की है ये चमकती सवारी। एक दिन ब्रूनो कुत्ता और उसका नन्हा बच्चा टॉमी घूमने जाने के लिए बहुत उत्साहित थे। दोनों स्टेशन पहुंचे और जल्दी जल्दी चलकर ट्रेन के दरवाजे तक पहुंच गए। लेकिन जैसे ही चढ़ने लगे, टीटी ने रोक दिया। अरे भाई, टिकट कहाँ है? ब्रूनो और टॉमी ने एक दूसरे को देखा। उनके पास टिकट तो था ही नहीं। वे उदास होकर प्लेटफॉर्म पर बैठ गए। तभी टॉमी ने चमकते हुए कहा, पापा, हम समोसे बेचते हैं। ब्रूनो ने भी हंसकर कहा, हाँ, कोशिश करते हैं। दोनों ने स्टेशन के एक कोने में छोटा सा समोसा स्टॉल लगाया। टॉमी ग्राहकों को आवाज लगाता, गर्मा गर्म समोसे ले लो, और ब्रूनो प्यार से समोसे परोसता। थोड़ी देर में उनके पास काफी पैसे जमा हो गए। दोनों खुशी खुशी टिकट खिड़की पर गए, 2 टिकट खरीदे और इस बार मुस्कुराते हुए ट्रेन में चढ़ गए। ट्रेन चली और ब्रूनो व टॉमी खिड़की से बाहर देखते हुए बोले, मेहनत का फल सबसे मीठा होता है। मैं तोता हरे रंग का, मैं होता फल सब्जियां दाना खाता, मिट्ठू मिट्ठू मैं करता, डाल डाल पर उड़ता जाऊं, चोंच से गाना गाऊं, टिप टिप टा मैं नाचूं, सबको हंसाता झूमाता, मैं तोता सबका प्यारा मैं होता। पहाड़ियों के बीच एक सुंदर सा जंगल था। उसी जंगल में रहता था मिट्ठू, एक छोटा सा हरा तोता। उसकी लाल चोंच और चमचम करती आंखें सबको भा जाती थी। मिट्ठू बहुत होशियार था और नई नई जगह देखने का शौकीन भी। एक सुबह सूरज की पहली किरणों के साथ मिट्ठू पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर बैठा सोच रहा था, आज कुछ नया करते हैं। तभी उसकी दोस्त नन्ही गिलहरी चीकू दौड़ती हुई आई और बोली, मिट्ठू, जंगल के उस पार एक चमकता हुआ पेड़ दिखा है। सब कह रहे हैं कि वो जादुई है। मिट्ठू की आंखें चमक उठी। जादुई पेड़? चलो चलकर देखते हैं। दोनों रास्ते पर निकल पड़े। रास्ता आसान नहीं था, कहीं कांटे थे, कहीं पत्थर, कहीं छोटे छोटे नाले। लेकिन मिट्ठू उड़कर आगे देखता और चीकू को आवाज लगाता, सावधान, इधर से चलो। कुछ दूर जाने पर उन्हें एक धीमी सी मदद की आवाज सुनाई दी, बचाओ बचाओ। दोनों रुके और देखा कि एक कछुआ कीचड़ में फंसा हुआ था। मिट्ठू नीचे उतरा और बोला, चिंता मत करो दोस्त, हम हैं ना। चीकू ने अपनी पूंछ से कीचड़ हटाया और मिट्ठू ने कछुए की पीठ पर चोंच से धीरे धीरे धक्का लगाया। थोड़ी कोशिश के बाद कछुआ बाहर आ गया। उसने धन्यवाद देते हुए कहा, तुम दोनों सच में दयालु हो। जादुई पेड़ वहीं मिलेगा जहां हवा मीठी लगे और पत्ते चमके। कछुए की बात याद रखते हुए दोनों आगे बढ़े। धीरे धीरे हवा सच में बदलने लगी। हल्की हल्की खुशबू आने लगी। पेड़ों के पत्ते चमकने लगे और फिर उनके सामने था एक बड़ा सोने जैसा चमकता हुआ जादुई पेड़। मिट्ठू बोला, वाह कितना सुंदर। लेकिन पेड़ पर एक पत्थर लटका था जिसमें लिखा था, जादू केवल अच्छे दिल वालों को मिलेगा।
जैसे ही मिट्ठू और चीकू पास पहुंचे, पेड़ से चमकीली रोशनी निकली और उनके सामने 3 छोटे छोटे फलों की टोकरी आकर रख दी। मिट्ठू और चीकू ने खुशी से पेड़ को धन्यवाद दिया और लौट पड़े। रास्ते में कछुए को कुछ दाने दिए, कुछ फलों की खुशबू जंगल में फैलाई और जहां भी गए खुशियां बांटते गए।